अभी अभी हमने आपदा प्रबंधन सचिव अमिताभ कौशल जी को कुछ दिशा निर्देश आज से करीब 1 सप्ताह पहले भी दिए हैं। उस पर भी काम हो रहा है। विशेष करके जो बच्चों के स्कूल हैं, उन बच्चों के स्कूल में जिसमें डेंसिटी है, बच्चे ज़्यादा पढ़ते हैं, उसमें जो तड़ित चालक है वो हमारा जो है शिक्षा विभाग को लगाना है। लेकिन हमने उनको निर्देशित किया है कि आप शिक्षा विभाग से बात करके जहाँ जहाँ पर तड़ित चालक गड़बड़ हैं या बच्चे के स्कूल हैं, उसको विशेष सतर्कता के रूप में रखें। फिर हमने ये भी उनसे कहा है कि एक एडवाइजरी भी आप जारी करें कि चूँकि बरसात का मौसम है और झारखंड जो है जल जंगल ज़मीन पर आधारित है, तो हमने उनसे कहा है कि एक एडवाइजरी भी जारी करें कि क्या क्या नहीं करना है और क्या क्या करना है। और फिर हमने उनको ये भी निर्देश दिया है कि SDRF को मजबूत करने के लिए उनके इक्विपमेंट जो क्रय वगैरह करने हैं, वो इक्विपमेंट वगैरह क्रय हुए कि नहीं हुए हैं, तो उनको जो है इक्विपमेंट वगैरह क्रय करने की भी प्रक्रिया हम कर रहे हैं। इसी के साथ हमने उनको निर्देशित किया है कि SDRF को प्रमंडल वाइज उसका डिप्टेशन किया जाए, ताकि आवश्यकता के अनुसार जो है वो त्वरित कार्रवाई कर सके। इसलिए उनको जो है प्रमंडल वाइज जो है उसको सेंट्रलाइज किया जाए। तो ऐसा नहीं है, हम लोग कई तरीके से वर्कआउट कर रहे हैं।